आज हमारा रिलेटेड का डे 2 है। आज हम चेस्ट और ट्राइसेप्स ट्रेन करने वाले हैं। आज जल्दी उठने के कारण दिन की शुरुआत बहुत अच्छी गई। ओट्स खा के हम आज जिम गए। चेस्ट के लिए 2 फ्लाई और 2 पुश, ट्राइसेप्स के लिए पुश डाउन, रोप डाउन और एक ओवरहेड एक्सटेंशन ख़त्म करने के बाद घर आके हम दही और प्रोटीन पाउडर खाए। फिर उसके बाद हम कायरोप्रैक्टर के पास जाके बॉडी एडजस्टमेंट, कपिंग और न्यूरो स्टिमुलेटर ख़त्म करके घर आ गए। टाइम टू डू इट अगेन।